बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आई होप के बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह से दुआ है कि वो आपके माल में, रिज़्क़ में और खानों में इजाफ़ा फरमाए। प्यारे प्यारे बहन भाइयों, आज जो हम रेसिपीज़ बना रहे हैं वो है पोटैटो स्माइली रेसिपीज़। बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपीज़ है। मैं कोशिश करूँगी कि इसमें आपसे बेहतरीन टिप्स भी शेयर करूँ ताकि आप अपनी रेसिपीज़ को बेहतर बनाने के साथ साथ इसको महीनों तक महफूज भी कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं अपनी रेसिपीज़। लेकिन इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और रेसिपीज़ को लाइक करना भी ना भूलें। अब हम चलते हैं अपनी रेसिपीज़ की तरफ और मिलकर शुरू करते हैं आज की रेसिपीज़। इसके लिए हमें चाहिए आलू उबले हुए। आधा किलो आलू जो हैं वो अला किस्म का आलू लें। कोशिश करें कि आलू जो हैं वो वाइट किस्म का होना चाहिए, लाल किस्म का आलू जो है वो ना लें। आलू को लें और इसको उबाल कर इसका छिलका उतार लें। इधर हमारे पास हैं आलू, हमने इसका छिलका जो है वो उतार लिया है। छिलका उतारने के बाद आप इसको अच्छी तरह मैश कर लें। आप इसको क्रश कर लें या इसे कुचल लें, जैसे भी आप करें, लेकिन कोशिश करें कि इसके अंदर जो है वो गिल्टी नहीं होनी चाहिए। आलूओं को खूब अच्छी तरह कुचलने के बाद देखें इस तरह के होने चाहिए, इसमें गिल्टी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आलूओं को कुचलने के बाद आप इसमें 2 से 3 खाने के चम्मच सूजी शामिल करें। अगर आपके पास सूजी नहीं तो आप ब्रेड क्रम्स डाल सकते हैं, ब्रेड क्रम्स नहीं तो आप इसमें मैदा डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें नमक टेस्ट के मुताबिक शामिल करें और फिर 1/4 चम्मच सुरख मिर्च और 1/4 चम्मच काली मिर्च पिसी हुई शामिल करें। इन सब चीज़ों को डालने के बाद अब इसको खूब अच्छी तरह मिक्स करें। इसको खूब अच्छी तरह मैश करें कि सूजी जो है वो आलूओं के अंदर अच्छी तरह यकजां हो जाए। देखें आप जैसे जैसे मैश करते जाएंगे ये नरम भी होता जाएगा और सूजी जो है वो पिघलना भी यानी गलना भी शुरू हो जाएगी। अब सूजी को अच्छी तरह मैश करने के बाद इसमें कॉर्नफ्लोर 2 चम्मच शामिल करें। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद आप इसको अच्छी तरह इसमें मिक्स करें। कॉर्नफ्लोर को आलूओं के अंदर डालने के तो ये काफ़ी हद तक सख्त हो जाएंगे। इसके बाद अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं तो आप राइस फ्लोर भी डाल सकते हैं। कॉर्नफ्लोर को यकजां करने के बाद अब आप आलू को लें और इसका बड़ा सा पेड़ा बना लें। इसका गोल आम पेड़े की तरह पेड़ा बना लें और फिर इसको बेलना शुरू करें। बेलने से पहले आप नीचे कॉर्नफ्लोर या मैदे का छिड़काव कर लें ताकि बेलने में आसानी रहे। आप इसको बेलने के साथ भी बेल सकते हैं, लेकिन मैं आपको हाथ के साथ ही बेलने का तरीका बता रही हूँ। आप इसे हाथ के साथ दबाते जाएं तो ये आम रोटी की तरह बेलती यानी बड़ी होती जाएगी। इसको आप उंगली की मदद से दबाते जाएं और इतनी मोटी रख कर इसको बेल लें। देखें रोटी जो है इतनी मोटी रखें और इसे छोड़ दें। फिर आप सांचा एक गोल सा लें, ये बाज़ार से आसानी के साथ मिल जाता है। अगर आपके पास ये नहीं तो आप इसकी जगह कोई गिलास या कोई डिब्बे का ढक्कन इस साइज़ का ले सकते हैं। इसको लेने के बाद आप इसके किनारों पर कॉर्नफ्लोर लगाएं ताकि स्नैक्स बनाते वक्त ये इसके साथ चिपके नहीं। कॉर्नफ्लोर लगाने के बाद आप इसको इसके ऊपर रखें और उंगलियों यानी हाथ की मदद से इसे दबाएं। इसी तरह आप एक हिस्से से दबाएं और गोल सा स्नैक्स तैयार कर लें। फिर उठाएं और दूसरे हिस्से पर रखें और इसे दबाते जाएं। इसी तरह आप थोड़े थोड़े वक्फे पर इसको रखते जाएं और साथ साथ इसे उठाते जाएं। देखें इस तरह हमारे पास जो है इस तरह हमारे पास जो है वो गोल सी टिक्की की शक्ल में बनना शुरू हो गई है। अब आप इस गोल टिक्की को अलग करते जाएं। आप इसको गोल टिक्की को निकाल लें और बाकी आलू जो हैं वो अलग कर लें। सारी गोल टिक्कियाँ जो हैं वो इसी तरह निकालने के बाद आप बाकी आलू जो हैं वो दोबारा इकट्ठा करें, इनको यकजां करें, इसे पेड़े की शक्ल में बनाएं और फिर इसको उसी तरह बेल कर इसमें से टिक्कियाँ निकाल लें। इसी तरह आप 1-2 दफ़ा ये अमल दोहराएं और सारी टिक्कियाँ जो हैं वह बना लें। इन टिक्कियों को बनाने के बाद अब हम इसको स्माइली शक्ल में बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए आप कोई भी गोल नाली या पैप या कोई भी लकड़ी की चीज़ इस साइज़ की लें और इसे ऊपर रख कर इसको दबाएं तो ये 2 आइज़ की तरह यानी गोल सुराख से बन जाएंगे। अब इसके आइज़ जो हैं वो बन चुकी हैं। अब इसका माउथ बनाने के लिए आप चम्मच लें। चम्मच को आप इस आइज़ के नीचे रख कर नीचे हिस्से पर आप इसे दबाएं तो ये बिल्कुल स्माइली की शक्ल में बन जाएगी। इसी तरह आप सारे स्नैक जो हैं वो तैयार कर लें। स्नैक्स जो स्माइली स्नैक की शक्ल में बनाने के बाद आप इसे 1 से 2 घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख दें। इससे आप फ्राई करने में बेहतरीन रिजल्ट पाएंगे। आप 2 घंटे के बाद इसे निकाल लें। आप इसको सेव करने के लिए कोई भी एयर लॉक डिब्बा लें या एयर लॉक शॉपर लें। इसके अंदर आप इसे रख कर
ला कर दें और रेफ्रिजरेटर में रख दें। इस तरह आप इसे महीनों तक इसके मज़े से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। जब आपका मूड हो निकालें, फ्राई करें और मज़े से खाएं। अब मैं आपको कुछ स्नैक जो हैं वो फ्राई करके दिखाती हूँ। फ्राई करने के लिए ऑयल को गरम करें अच्छी तरह। जब ऑयल गरम हो जाए तो इसमें एक एक करके स्नैक जो है वो डालते जाएं। इसको चम्मच की मदद से हरकत देते जाएं। अगर कोई जुड़ गया है तो इसे लदा कर लें और फिर एक साइड से ब्राउन होने पर इसकी साइड चेंज करें और दूसरी साइड से भी इसको ब्राउन करें। जब ये दोनों साइड से अच्छी तरह ब्राउन हो जाएं, देखें अब ये स्नैक जो है वो दोनों साइड से अच्छी तरह ब्राउन हो चुके हैं। अब आप इनको निकाल लें। निकालने के बाद देखें कितनी अच्छी और बेहतर रेसिपी जो है वो तैयार हुई है। आप इसे निकालें, बाकी स्नैक भी इसी तरह फ्राई कर लें। अब मैं आपको बताती हूँ कि स्माइली स्नैक कितने अच्छे तैयार हुए हैं, बिल्कुल अपनी असल शक्ल में बरकरार हैं। आप इनके ऊपर चाट मसाला छिड़क सकते हैं, इसको केचप के साथ ले सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार टेस्टी रेसिपी से आप खुद खाएं, बच्चों को दें, मेहमानों को दें। मुझे इजाज़त दें, फिर मिलते हैं नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।